अगर कभी ये देखो आसमान भाई, में ये दो कैसे ईगल होता ऐसे है। कलाबाजियां करते दिखे तो समझ जाना कि अगर ये 2 ईगल रोमांस कभी से लड़ते पहले हुए का मिल जाए एग्जाम चल रहा है। दरअसल ईगल अक्सर तो मोहब्बत के ये मौसम में इस एग्जाम रिचुअल को चलने वाला करते है। हैं जिसे डेथ स्पाइरल कहा जाता है। और इसमें डेथ मेल और स्पाइरल। फीमेल ईगल पहले आसमान की ऊंचाइयों में जाते हैं और ये फिर देखो, एक दूसरे के पंजों को पकड़कर जोर जोर से घूमते हुए ये तेजी देखो से भाई, नीचे आने लगते हैं, स्पीड ये देखो देखने इनके के नीचे लिए आने कि की कितनी पार्टनर में ज्यादा है। कितना दम है। जिसके बाद इस खतरनाक स्टंट के लास्ट में इन्हें जमीन से ये देखो, टकराने से ठीक पहले एक दूसरे को छोड़कर फ्लैक्स वापस उड़ना कर रहे होता है, हैं। वरना। और नीचे जो आके ईगल पानी इस में टेस्ट डेथ हो में जाती पास है। हो जाते हैं वो लैला ये मजनू देखो, बन जाते हैं।